हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग। हम बात करेंगे कप सिरप डेथ्स इन टू मोर MP डिस्ट एज द टोल माउंट टू। जो संख्या है वो है 21 हो गई है, जो डेथ बच्चों की जो डेथ हुई है। स्टेट कन्फर्म 2 डेथ इन बीथुल एंड 1 इन पिंडुराना। देख सकते हैं द कप सिरप ट्रेजेडी। तो कप सिरप की जो ट्रेजेडी थी वो स्प्रेड हो गई बियॉन्ड द छिंदवाड़ा। यहाँ पे क्या लिखा है, जो कप सिरप की जो खांसी की जो सिरप जो थी, जो ये ट्रेजेडी जो हुई है, जिसे हम बोलेंगे दुर्घटना दुर्घटना जो छिंदवाड़ा में हुई थी, उससे बियॉन्ड मीन्स बियॉन्ड बियॉन्ड का मतलब उससे भी आगे निकल गई है। उससे आगे निकल गई है। कहाँ से? छिंदवाड़ा से आगे निकल गई है, मध्य प्रदेश में। विद द स्टेट ऑन द वेडनेसडे कन्फर्मिंग। जब स्टेट ने वेडनेसडे को कन्फर्म किया कि 3 डेथ फ्रॉम नेबरिंग बैतूल एंड पिंडुराना डिस्ट्रिक्ट में भी हुआ है, वाइल 1 मोर फैटिलिटी वाज रिकॉर्डेड फ्रॉम छिंदवाड़ा। जो टैली है ना, वो बढ़कर कितनी हो गई? 21 हो गई। With this, the 18 deaths have been reported from छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा से रिपोर्ट हुई है, 2 फ्रॉम बैतूल एंड 1 फ्रॉम पिंडवाड़ा। 18 जो डेथ हुई है छिंदवाड़ा से मिली, 2 जो डेथ्स हुई है वो बैतूल से आई है, 1 डेथ हुई है पिंडवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से हुई है अब तक। टिल नाउ मतलब अब तक। वाइल और जबकि 5 बच्चे जो हैं वो अभी भी स्टिल फाइटिंग फॉर लाइफ इन नागपुर, वो अभी भी लड़ रहे हैं। WHO ने क्या किया? WHO ने पूछा है, इंडिया से डिटेल्स मांगी है इन डेथ्स के बारे में। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हैज़ आस्क माने पूछना, आप सभी जानते हैं आस्क माने पूछना। इंडिया की सेंट्रल ड्रग रेगुलेटरी, जो इंडिया की जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है, CDSCO, डिटेल ऑन द डेथ ऑफ चिल्ड्रन इन MP एंड एलिजिटली उन्होंने जो हुई हैं ड्यू टू कंटेमिनेटेड और सब स्टैंडर्ड कप सिरप में जो कंटेमिनेटेड पदार्थ जो मिलाया हुआ था उसकी वजह से। UN हेल्थ बॉडी ने उनसे पूछा है कि कप सिरप कहीं एक्सपोर्ट तो नहीं किया आपने, अगर किया है तो उसमें कौन सा ये मैटर ये मिला था या नहीं मिला था, जो ये केमिकल जो है